दोस्तों, स्वागत है आप लोग का मेरे इस चैनल कोहिनूर ज्ञान में। आज मैं आपका अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूं जो मैंने अमेज़न से ख़रीदा है। प्रीमियम एवी एक्टिविटी ट्रैकर TW64 फैशन स्मार्ट स्पोर्ट्स वॉच। ये मैंने अमेज़न से ख़रीदा है। ये मुझे मोटा मोटी 1200 रुपये के आसपास का पड़ा है। तो ये आपका बॉक्स के अंदर में इसको भेजा गया है, तो इसको मैं अभी अनबॉक्सिंग करूंगा और देखते हैं इसके अंदर में सामान कैसा है, किस टाइप का यूज़ किया जा सकता है कि नहीं किया जा सकता है। तो चलिए दोस्तों, इसको अनबॉक्सिंग करते हैं। तो यहाँ से करता हूँ। ये दोस्तों ये खुल गया है, इस टाइप की पैकिंग में आया है। ये इसका बॉक्स है, देख लीजिए आप। इसमें लिखा हुआ है स्मार्ट ब्रेसलेट। इसमें आपका फैसिलिटी है कॉल रिमाइंडर का, स्लीप मॉनिटरिंग का, कैलोरी कंजम्पशन का, द मूवमेंट डिस्टेंस का। प्राइस यहाँ पर एक्चुअली दिया हुआ नहीं है, तो इसको खोलते हैं हम लोग, देखते हैं। ये शायद इसका चार्जर है और इस टाइप की ये वॉच है, देख लीजिए आप। इसको शायद ऐसे पहना जाएगा। यहाँ पर शायद एक स्विच दिया हुआ है। स्टाइलिश तो है, जैसे दिखाया गया था वैसा ही है। इसको आप वैसे यहाँ बांध सकते हैं, यहाँ बांध सकते हैं, जो शायद ब्लूटूथ के थ्रू से कनेक्ट हो जाएगी। चार्जर लगाने की जगह तो होनी पड़ेगी। तो ठीक है दोस्तों, ये आपका प्रोडक्ट रहा। इसका रिव्यू मैं हफ्ता 10 दिन में करूंगा और इस प्रोडक्ट का जो लिंक है ये मैं नीचे दे रहा हूँ डिस्क्रिप्शन में। तो अगर इस प्रोडक्ट के बारे में आप जानना चाहते हैं, लेना चाहते हैं, तो डिस्क्रिप्शन के लिंक के थ्रू आप ले सकते हैं। बाकी ये प्रोडक्ट कैसा है, यूज़ करने के बाद मैं आपको हफ्ता 10 दिन के बाद एक और वीडियो बनाऊँगा, तो मैं आपको बता दूंगा एक्चुअली ये प्रोडक्ट है कैसा, लिया जा सकता है कि नहीं लिया जा सकता। तो ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन मंगलमय है। थैंक यू।